दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको टाटा प्ले से जुड़ी एक ऐसी सेटिंग बताऊंगा जो साउंड की सेटिंग है, जो कि आपका दिल खुश कर देगी। पर टाटा प्ले के रिमोट से हम मेनू में जाएंगे और इस तरह से यहाँ पर इसकी सेटिंग में जाएंगे। ये आप ध्यान से देख लीजिएगा कहाँ पर आपको जाना है। यहाँ पर हम जाएंगे सेटिंग में और इसके बाद ये आप वॉल्यूम देख रहे हैं। यहाँ से हम अगर इसका वॉल्यूम सेट कर देते हैं, वॉल्यूम कम कर देंगे या फिर ज़्यादा कर देंगे, तो जब भी आप टीवी को ऑन करोगे तो उतने ही वॉल्यूम आपको सुनाई देगा। तो कई बार बहुत ही ज़्यादा वॉल्यूम रहती है, वो आपको इरिटेट करती है, तो इससे हम यहाँ पर इसको कम कर लेंगे। कम करने के बाद इसको हम जितने भी ज़रूरत उतना रखेंगे, फिर यहाँ से हम इसको सेव कर देंगे। ये सेव करने के लिए यहाँ पर आपके जो ये दिखाई दे रहा है, ये बटन आपको दबाना है, ठीक है। ये ब्लू बटन यहाँ पे दबा देंगे और उसके बाद ये यहाँ पर सेव हो जाएगा। तो जब भी आप टीवी ऑन करोगे तो उतनी ही वॉल्यूम आपको सुनाई देगी। दूसरा हम जो देखेंगे आज की वीडियो में कि कई बार हम सिग्नल की सेटिंग देखना चाहते हैं कि सिग्नल की क्वालिटी कितनी आ रही है। तो हम यहाँ पर मेनू में जाएंगे और इस तरह से जाएंगे हम सिस्टम सेटिंग में। यहाँ से हम जाएंगे दोस्तों सिग्नल टेस्ट। तो सिग्नल टेस्ट में आप देखोगे तो यहाँ पर सिग्नल की क्वालिटी स्ट्रेंथ दोनों यहाँ पर दिखाई देंगे। अगर सिग्नल नहीं आते हैं तो यहाँ पर ये बिल्कुल ही जीरो रहते हैं, ये आपको ब्लैंक दिखाई देंगे दोनों जो टावर आप देख रहे हैं। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।